जिन्हां नूं नाल लै के दीन इस्लाम दे वाले चलना सी ओह नौजवान अज सियासत दे अंदर ऐसा घुसे है और सियासत ने उन्हें ऐसा लपेटे है कि दीन इस्लाम तो इतना दूर हो चुके हैं कि सियासत ही उहदे वास्ते सारा कुछ बन गया और सियासत ने हको बातल की पहचान बिल्कुल उहदे दिल दे विचों मिटा दिता है। बस जिन्हों ने अपना लीडर समझिया है जिन्हों ने अपना पेशवा समझिया है वह भावें गलत भी करे उन्हें उन्हें गलत नहीं कह अज के नौजवान की गल तुम मैं दस रहा सियासत ने जिथे नौजवान का बेड़ा गर्क किया उत्थे सियासत ने मुल्क का भी बेड़ा गर्क कर दिता है। पिछले पूरे हफ्ते के अंदर जो भी तुहाडे मुल्क के अंदर तबाहियां हुई हैं जितना भी मुल्क का बेड़ा गर्क होया सारा कुछ सियासत की वजह तो ही होया। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तक्तुलु أولادكم خشية إملاق نحن نرزقكم وإياهم إن قتلهم كان خطأ كبيرا يا إلهي جب تک میرے بدن میں جان رہے یا إلهي جب تک میرے بدن میں جان رہے मेरी ये तमन्ना है कि मेरे लब पे तेरा कुरान रहे तमन्ना है कि जिंदगी में कुछ काम कर जाऊं अगर तौफीक मिल जाए तो खिदमत इस्लाम कर जाऊं। हर किस्म की हमदोसाना तारीफात तमजीदात तस्बीहात की बरियाई बड़ाई अल्लाह अहकमुल हाकिमीन की जात वास्ते है। बेशुमार ला तादाद अनगिनत दरूद व सलाम इमामुल अंबिया इमामुल हरमैन सैयदुस सकलैन शफीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन सारी कायनात दे सरदार पैगंबर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी ज़ाते गिरामी साहिबो बुजुर्गो अज़ीज़ साथियो दीन इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाबता हयात है। इस्लाम में साड़ी जिंदगी दे अंदर आन वाले हर मसले दा हल सानू दस छड़िया ओ इबादात होए या मामलात होए इबादात दे भी मसाइल सारे कुरान और हदीस दे अंदर हल हो चुके ने ते मामलात दे भी सारे मसाइल हल हो चुके ने। अल्लाह अहकमुल हाकिमीन ने जिथे अपने हकूक का जिक्र किया है जिथे अपने पैगंबर के हकूक का जिक्र किया है
ਉੱਥੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੇ ਹਕੂਕ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੇ ਹਕੂਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਔਲਾਦ ਦੇ ਹਕੂਕ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਔਲਾਦ ਦੇ ਹਕੂਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਹਕੂਕ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਹਕੂਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਉੱਥੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਰਾਹਗੀਰਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਕੂਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਆਪਣੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਿਕਰ ਫਰਮਾਇਆ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਅਸੀਂ ਅਕਸਰ ਹਕੂਕ ਵਾਲਿਦੈਨ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੀ ਅਸਮਤ ਸ਼ਾਨ ਤੇ ਮੁਕਾਮ ਸੁਣਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਔਰ ਮਾਲਕ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਔਲਾਦ ਦੇ ਹਕੂਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਂ। ਹਕੂਕ ਔਲਾਦ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਚੰਦੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੋਸ਼ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕਰਨ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਰੱਖਣਾ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਜਿੱਥੇ ਅੱਲਾ ਮਲਿਕੁਲ ਅਲਾਮ ਨੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੇ ਹਕੂਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਸਨੇ ਸਲੂਕ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੇ ਹਕੂਕ ਅਦਾ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਅੱਲਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਔਲਾਦ ਦੇ ਹਕੂਕ ਵੀ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਏ ਕਿ ਵਾਲਿਦੈਨ ਤੇ ਮਾਪਿਆਂ ਤੇ ਔਲਾਦ ਦੇ ਕੀ ਹਕੂਕ ਨੇ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾਤੁਲ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਔਲਾਦ ਦੇ ਅੱਠ ਹੱਕ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਔਰ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂਗਾ ਜਿਹੜੇ ਰੱਬ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਅਹਕਮੁਲ ਹਾਕਮੀਨ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਰਦੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਦੁਆ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਮੈਂ ਜੋ ਕੁਛ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਸਮੇਤ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਕੇ ਅੱਲਾ ਇਹਦੇ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇਵੇ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਆਈਏ ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਕੀਜੀਏ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਹੱਕ ਜਿਹੜਾ ਵਾਲਿਦੈਨ ਤੇ ਔਲਾਦ ਦਾ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਸ਼ਖਸ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਨੇਕ ਮਾਂ ਦਾ ਇੰਤਖਾਬ ਕਰੇ। ਇੱਕ ਫਰਦ ਔਰ ਇੱਕ ਸ਼ਖਸ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਔਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹ ਔਲਾਦ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਹੱਕ ਹੈ। ਜਿਸ ਔਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਨੇਕ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੈਦਾ ਹੋਏਗੀ ਜਦੋਂ ਮਾਂ ਹੀ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਹੋਈ, ਜਦੋਂ ਮਾਂ ਹੀ ਰੋਜ਼ੇ ਨਾ ਰੱਖਦੀ ਹੋਈ ਫਿਰ ਔਲਾਦ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ। ਇਸ ਲਈ ਫਰਮਾਇਆ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਹੱਕ ਕਿ ਅੱਛੀ ਮਾਂ ਨੇਕ ਮਾਂ ਦਾ ਇੰਤਖਾਬ ਕੀਤਾ ਜਾਏ। ਔਰ ਇਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦਾ ਸਹੀ ਫਰਮਾਨ ਹੈ। ਆਓ ਜ਼ਰਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ। ਮੇਰੇ ਔਰ ਤੁਸਾਂ ਦੇ ਪੀਰੋ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬੀਆ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی نبوت والی زبان سے ارشاد فرمایا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے نے کوئی بھی شخص کسی عورت دے نال چار چیزاں دی وجہ تو نکاح کردا ہے، چار چیزاں دی وجہ تو اللہ تعالی دے پیغمبر جی او چار چیزاں کیڑیاں نے؟ فرمایا سب تو پہلے نمبر تے بندہ عورت دا حسن ویندا ہے، اگر عورت حسین و جمیل ہوئے، اگر عورت خوبصورت ہوئے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں بندہ اس عورت دے نال خوبصورتی دی بنا تے نکاح کر لیندا ہے۔ تے دوسری وجہ جڑی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی، آقا فرماتے ہیں دوسری وجہ او دے حسن و جمال دی وجہ تو، دوسری وجہ نبی پاک فرماتے ہیں او دے حسب نسب دی وجہ تو، بڑے اعلی خاندان دی بچی ہے، بڑے اچھے خاندان دی بچی ہے،
बड़े उच्चे खानदान की बची है, उसके नाल अपने बेटे का निकाह कर लैंदा है। ते तीसरी वजह नबी पाक अली सलातो सलाम ने जिहड़ी बयान फरमाई है, हजरात तवज्जो करे अज जरा, नबी पाक अली सलातो सलाम दीयां गल्लां जिहड़ियां आका ने अज तो 1400 साल पहले कीतियां, इंशाअल्लाह रहमान गल्लां कयामत दीयां कंधां तक कम आण वालियां गल्लां ने। आइए जरा तवज्जो कीजिए, नबी पाक अली सलातो सलाम दे सही फरमान तुहाडे सामने रख रहे हां। नबी पाक अली सलातो सलाम ने सब तो पहली वजह जिहड़ी बयान फरमाई, आका फरमांदे ने हुस्नो जमाल दी वजह तो बंदा एक औरत दे नाल निकाह करदा है, दूसरे नंबर ते हसबो नसब दी वजह तो बंदा एक औरत दे नाल निकाह करदा है, तीसरे नंबर ते आका फरमांदे ने मालो जर दी वजह तो बंदा आंदा है, ए औरत बड़ी मालदार है, इहदा बाप बड़ा मालदार है, ते भाई बड़े मालदार ने, इहदी वजह तो बंदा उस औरत दे नाल निकाह करदा है। ते चौथी ते आखिरी वजह जिहड़ी मेरे पैगंबर ने बयान फरमाई, आका फरमांदे ने बंदा औरत दे नाल दीन दी वजह तो निकाह करदा है। ये चार वजह जिहड़ियां नबी पाक अली सलातो सलाम ने बयान फरमाईयां, ते मेरे मुर्शिद पाक फरमांदे ने इन्हां दे विचों सब तो बेहतरीन वजह ए वे कि बंदा किसी औरत दे नाल निकाह दीन नूं वेख के करे, बंदा किसी औरत दे नाल निकाह उहदी दीनदारी नूं वेख के करे, पता करे औरत पर्दा करदी है कि नहीं करदी, पता करे औरत नमाजां पढ़दी है कि नहीं पढ़दी, पता करे ऐ औरत रोजे रखदी है कि नहीं रखदी, ए ना पता करे खूबसूरत है कि नहीं, ए ना पता करे कि मालो दौलत वाली है कि नहीं, ए भावे ना पता करे हसबो नसब वाली है कि नहीं, लेकिन जिहड़ी आखिरी वजह नबी पाक ने बयान फरमाई, आका फरमांदे ने ए वजह जरूर होनी चाहीदी है, औरत दीनदार होनी चाहीदी है, अगर औरत दीनदार होएगी फिर तेरे बच्चे भी दीनदार होणगे, औरत नेक होएगी फिर तेरे बच्चे भी नेक होणगे, औरत नमाज़ां पढ़न वाली होएगी फिर तेरे बच्चे भी नमाज़ां पढ़न वाले होणगे, अगर औरत रोजा रखण वाली होएगी फिर तेरे बच्चे भी रोजा रखण वाले होणगे। हज़रात आइए जरा तवज्जो कीजिए, इस वास्ते औलाद का सब तो पहला हक है वे, उहदे वास्ते इक नेक मां दा इंतखाब कीता जाए, अच्छी मां दा इंतखाब कीता जाए, जिहड़ी मां ने कल कला औलाद की तरबियत करनी है। हज़रात आइए जरा तवज्जो कीजिए, पहला हक औलाद का जिहड़ा मैं तुहाडे सामने बयान कीता है, औलाद अजे दुनिया ते आई नहीं, उहदे हुकूक पहले ही शुरू हो गए ने। हज़रात वालिदैन जदों बच्चा दुनिया ते आंदा है, बच्चा जवान हुंदा है, उदों बच्चे दे जिम्मे वालिदैन दे हुकूक आउंदे ने, रिश्तेदारां दे नाल जदों बंदा मिलदा जुलदा उहनां दे अंदर उठदा बैठदा है, रिश्तेदारां दे हुकूक उदों लागू हुंदे ने, लेकिन औलाद औलाद इक ऐसी अल्लाह ताला दी नेमत है, औलाद जे दुनिया ते आई नहीं इहदे हुकूक पहले ही शुरू हो गए ने। सब तो पहला हक फरमाया दे वास्ते अच्छी मां दा इंतखाब कीता जाए, दूसरा हक फरमाया इहदी पैदाइश नूं मारिया ना जाए, इहनूं इहदी पैदाइश दा भी हक दिता जाए, इह ना होए तूं अपनी औलाद नूं मईशत दी वजह तो कतल कर देवें, तूं अपनी औलाद नूं इस वास्ते कतल कर देवें कि मैं ते अल्लाह ताला दे कोलों बेटा मंगिया सी, अल्लाह ने बेटी अता कीती, या इस वास्ते कतल कर देवें मैं पता नहीं अगे अपने खर्चे किवें पूरे कर रहा, इहदे खर्चे किवें पूरे करांगा, इहदे मुतल्लक अल्लाह पाक ने अपने पाक कलाम दे अंदर ऐलान फरमाया, अल्लाह फरमांदे ने मेरे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए महबूब पैगंबर अली सलातो सलाम जी ऐलान फरमा दीजिए, फरमाया वाला تقتلوا اولادكم خشية املاق نحن نرزقكم واياهم ان قتلهم كان خطا كبيرا।
अल्लाह पाक अपने कलाम दे अंदर ऐलान फरमांदे ने, अल्लाह फरमांदे ने लोगो अपनिया औलादा नूं रिज़्क दी वजह तो कतल ना करो, अपनिया औलादा नूं इस वास्ते कतल ना करो कि मैं अपनी औलाद का खर्चा किवें पूरा करांगा, मैं अपनी औलाद का नान नफका किवें पूरा करांगा। मेरे पैगंबर ली सलातो व सलाम ने सीनाए पाक ते नाज़िल होण वाला कुरान ऐलान फरमा रहा है। अल्लाह फरमांदे ने नहनु नरज़ुकुकुम व इयाहुम, अल्लाह फरमांदे ने ओए चलिया तू मईशत दी वजह तो, मईशत दी तंगी दी वजह तो अपनी औलाद नु कतल कर रहे है। नहनु नरज़ुकुकुम व इयाहुम, जा तेरे रिज़क दा जिम्मा भी असा चुकने आ, तेरी औलाद दे रिज़क दा जिम्मा भी असा चुकने आ। अज तेरी उम्र 25 साल हो चुकी है ते तू अपनी औलाद नु सवाद से कतल कर रहे है, ये तू अपनी औलाद दा नानो नफका नहीं उठा सकदा। अल्लाह फरमांदे ने 25 साल मैं रब अगर तेनू खिला सकना वा ते तेरे बच्चे नु भी खिला सकना वा, मैं रब तेरी औलाद नु भी खिला सकना वा। अल्लाह फरमांदे ने इन्ना कतलहुम काना खितअल कबीरा, अल्लाह फरमांदे ने औलाद नु कतल करना बहुत बड़ा गुनाह है, औलाद नु मारना बहुत बड़ा गुनाह है। इस वास्ते अल्लाह फरमांदे ने परेशान ना होई, नहनु नरज़ुकुकुम व इयाहुम, वेख मेरे मालिक दियां करम नवाजियां, वेख मेरे मालिक दियां तेरे नाल शफकतां। अल्लाह फरमांदे ने असी तेनू भी अज तक रिज़क देंदे आए हां ते तेरी औलाद नु भी रिज़क देंदे रहांगे। अल्लाहु अकबर कबीरा, फिर अल्लाह दे करम दियां क्या ही बातां ते क्या ही गल्लां ने। अल्लाह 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 के अल्लाह सोहना करम बेमिसाल कर दे, अल्लाह सोहना करम बेमिसाल कर दे, कोई मंगे या ना मंगे माला माल कर दे, कोई मंगे या ना मंगे माला माल कर दे। अल्लाह सोहना रब दे करम दियां गल्लां, अल्लाह सोहना करम बेमिसाल कर दे, कोई मंगे या ना मंगे माला माल कर दे। और दिन चढ़दे आ तारे जिवें लुक जांदे ने, दिन चढ़दे आ तारे जिवें लुक जांदे ने, उंदी जिंदगी चो गम इंज मुक जांदे ने, उंदी जिंदगी चो गम इंज मुक जांदे ने, केड़ा कल्ले अल्लाह तो सवाल कर दे, कोई मंगे या ना मंगे माला माल कर दे। अल्लाह सोहना करम बेमिसाल कर दे, कोई मंगे या ना मंगे माला माल कर दे। और ओनू घेरा फकीरी नहीं पा सकदी, ओनू घेरा फकीरी नहीं पा सकदी, कदी गुरबत उदे नेड़े नहीं आ सकदी, कदी गुरबत उदे नेड़े नहीं आ सकदी, जेड़ा कल्ले अल्लाह ते एतमाद कर दे, कोई मंगे या ना मंगे शाद बाद कर दे। अल्लाह सोहना करम बेमिसाल कर दे, कोई मंगे या ना मंगे माला माल कर दे। फरमाया नहनु नरज़ुकुकुम व इयाहुम, अल्लाह फरमांदे ने जिवें असीं तैनू रिज़क देंदे आए आं इसे तरह तेरी औलाद नू भी रिज़क देंदे रहांगे। हज़रात ज़माने जाहिलियत दे अंदर बेटी जदों दुनिया ते आंदी सी उहनू उदों कतल कीता जांदा सी। अज अल्ट्रासाउंड वाला सिस्टम साडे कोल, असीं जदीद दौर दे अंदर रह रहे आं, अज जदों अल्ट्रासाउंड करवाया जांदा है जदों पता लगदा है मां दे पेट दे अंदर बेटी है, उदों ही उहनू ज़ाया कर दिता जांदा है। मैनू ते बेटा चाहिए, मैनू बेटी नहीं चाहिए। हज़रात ए वी कतल दे ज़िमरे दे अंदर आंदा है, पेट दे अंदर बच्चे नू कतल करना ए वी कतल दे ज़िमरे दे अंदर आंदा है। इन्ना कतलहुम काना खितअल कबीरा, ज़माने जाहिलियत दे अंदर पैगंबर दी आमद तो पहला भी बेटियां नू जिंदा दरगोर किया जांदा सी, अज भी बेटियां नू कतल किया जांदा है। एक सूरत नवी बन चुकी है अल्ट्रासाउंड करवाने तो बाद पता लग
लग जाए बेटा है उस औरत की भी अच्छी देखभाल की जाती है, पता लग जाए बेटी है ओनू पेट के अंदर ही कतल करवा दिता जाता है, उस औरत के नाल भी अच्छा सलूक नहीं किया जाता। हजरात औलाद का दूसरा हक पैदाइश है, औलाद का दूसरा हक पैदाइश है, इस वास्ते औलाद नू कतल नहीं करना, औलाद नू मारना नहीं। आज हजरात तवज्जो कीजिए, औलाद का तीसरा हक अल्लाह ताला दा कुरान एलान फरमा रहा है, फरमाया वल्वालिदा तो युरज़ाना औलादा गुन्ना हौलैनि कामिलैनि लिमन अरादा फरमाया औलाद का तीसरा हक एवे के एक मां अपने पुत्र नू अपनी बेटी नू अपने सीने दे नाल लगा के अपना दूध पिलाए। कुरान आंदा हौलैनि कामिलैनि, दो साल तक एक मां अपने बेटे नू दूध पिलाए, दो साल तक एक मां अपनी औलाद नू दूध पिलाए। हज़रात अज तुहाडे मेरे मुआशरे दे अंदर औलाद का यह हक भी मार लिया जाता है, एक मां अपने बच्चे नू दूध नहीं पिलाती, आंदी है मेरी खूबसूरती दे अंदर कमी होएगी, मेरे वास्ते बड़ी सख्त ड्यूटी है, इसे वास्ते डब्बे दा दूध बच्चे वास्ते ले आंदा जांदा है। बच्चे नू इब्तदा दे अंदर ही जो बच्चा पैदा हुंदा है, जेड़ा बच्चे दा हक सी के बच्चे नू मां दा दूध पिलाया जांदा, बच्चे नू मां दा दूध नहीं पिलाया जांदा, बल्कि बच्चे नू डब्बे दा दूध पिलाया जांदा है, ये भी बच्चे दा एक बहुत बड़ा हक है जेड़ा खा लिया जांदा है। आइए जरा तवज्जो कीजिए, औलाद दे हुकूक, औलाद दे हुकूक, अज एक वालद आंदा मेरा बच्चा मेरे हुकूक पूरे नहीं करता, एक वालद आंदा है मेरा बच्चा मेरे हक पूरे नहीं करता। पहले उस वालद दे कोलो सवाल करना चाहिए, क्या तू ते तेरी बीवी ने मिलके अपनी औलाद दे हुकूक अदा किए ने? सिर्फ ये नहीं कि औलाद दे जिम्मे वालदैन दे हुकूक ने, वालदैन दे जिम्मे भी औलाद दे हुकूक ने। तीसरा हक रब ने अपने कुरान दे अंदर बयान फरमाया, फरमाया लोगो हौलैनि कामिलैनि, दो साल तक अपनी औलाद नू दूध पिलाना। ते चौथा हक जेड़ा नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम ने फरमाया, आका फरमांदे ने वालदैन दे जिम्मे औलाद दा चौथा हक एवे के अपनी औलाद दा अच्छा नाम तजवीज करे, अपनी औलाद दा अच्छा नाम रखिया जाए, खूबसूरत नाम रखिया जाए, फिर नाम तो बंदे दी पहचान हुंदी। अज दियां औलादा जदों जे दुनिया ते नहीं आंदियां, वालदैन ने पहले ही सोचिया हुंदा है अगर बेटा पैदा होया फलां एक्टर दे नाम ते नाम रखांगे उहदी तरह बनेगा, बेटी पैदा होई फलां एक्ट्रेस दे नाम ते नाम रखांगे उहदी तरह बनेगी। पता ही लगा नाम दा बंदे दी शख्सियत ते बड़ा असर पैंदा है। इसे वास्ते फरमाया औलाद दा चौथा हक गेवे कि उहदा अच्छा नाम तजवीज कीता जाए। और नबी पाक अली सलातो वसलाम ने दो नाम ऐसे ने, मेरे मुर्शिद पाक फरमांदे ने दो नाम अल्लाह पाक नू बड़े प्यारे लगदे ने, ये दो नाम अल्लाह पाक नू बड़े महबूब ने, इन्हां दोवां नामां दे नाल अल्लाह बड़ा प्यार करदा है। फरमाया सब तो पहला नाम अब्दुर रहमान, अल्लाह पाक नू ये नाम बड़ा ही प्यारा लगदा है। दूसरे नंबर ते फरमाया अब्दुल्ला, ये दो नाम ने जिहड़े अल्लाह पाक नू बड़े प्यारे लगदे ने। हजरात इस इलावा भी अल्लाह दे कुरान दे अंदर अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे 25 दे करीब नाम ने, बंदा अंबिया दे नामां ते अपनी औलाद दा नाम रख सकदा है। इस इलावा सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, 1.5 लाख मेरे पैगंबर दे सहाबा सहाबियात, उन्हां दे नाम अज तुहाडे मेरे सामने मौजूद ने, बंदा उन्हां दे नामां ते अपनी औलाद दा नाम रख सकदा है। फरमाया औलाद दा चौथा हक एवे उहदा अच्छा नाम रखिया जाए, उहदा अच्छा नाम तजवीज कीता जाए। हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला नू तशरीफ फरमाने, हजरत उमर दे कोल एक आण वाला आया, नाल उहदा बच्चा है, ते अपने बच्चे नू गालियां निकालदा है पिया, अपने बच्चे नू बुरा भला कहिंदा है पिया। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला नू ने पुछिया, सवाल कीता, ओए आण वालिया तू क्यों अपने बच्चे नू बुरा भला कह रहे हैं, तू क्यों अपने बच्चे नू कोसना है पिया,
बोल के आंदा है हजरत जी अमीरुल मोमिनीन जी मेरा बच्चा मेरे हक अदा नहीं करदा, मेरा बच्चा मेरे हुकूक अदा नहीं करदा, मेरा बच्चा मेरा कहा नहीं मानदा। हजरत जे गल्लां बातां हो रही ने वो छोटा जा बच्चा बोलिया ते बोल के आंदा है आंदा है अमीरुल मोमिनीन जी अगर इजाजत हो ते मैं भी कुछ पूछना चाहना, इजाजत हो ते मैं भी सवाल करना चाहना। हजरत उमर आंदे ने हां कुछ की पूछना चाहना है। आंदा मैनू ये दसो ना क्या औलाद दे भी हुकूक है ने वालिदैन दे जिम्मे, औलाद दे भी कोई हक है ने के कोई नहीं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला नु फरमांदे ने हां हां बच्चे औलाद दे भी हक है ने। पूछया गया केड़े केड़े ने, फरमाया सब तो पहला औलाद दा हक एवे कि ओदे वास्ते अच्छी मां दा इंतखाब कीता जाए, औलाद वास्ते अच्छी मां दा इंतखाब कीता जाए। ते बच्चा बोल के आंदा है आंदा अमीरुल मोमिनीन जी मेरे बाप ने ते एक फाशा औरत दे नाल शादी कीती। एक रवायत दे अंदर आंदा है मेरे बाप ने ते एक मजूसी औरत दे नाल शादी कीती, पहला हक मेरा बाप मेरा खा गया। ते हजरत उमर रजी अल्लाह तआला नु फरमांदे ने दूसरा हक एवे के अपनी औलाद का अच्छा नाम तजवीज किया जाए। बच्चा बोल के आंदा है अमीरुल मोमिनीन जी मेरे बाप ने मेरा नाम जुअल रखे है, जिदा मानी है गंदगी का ढेर, मेरा बाप मेरा दूसरा हक भी खा गया है। ते हजरत उमर रजी अल्लाह को तआला नु फरमांदे ने औलाद का तीसरा हक एवे के ओदी अच्छी कुरान और सुन्नत दे मुताबिक तरबियत की जाए। ते बच्चा बोल के आंदा है अमीरुल मोमिनीन जी मेरे बाप ने मेरी मां ने मेरी तरबियत भी कुरान और सुन्नत के मुताबिक नहीं की थी। ते हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जदों ये तीन गल्लां सुनिया ते हजरत उमर रजी अल्लाह तआला उस बंदे नु मुखातब करके फरमांदे ने आन वालिया तू चुके ना मेरा पुत्र मेरे हकूक अदा करे, मेनू दस जेड़े हकूक तेरी औलाद दे सी केड़ा हक है जेड़ा तू अदा कीता है। इस वास्ते जो बंदा अपनी औलाद दे हकूक अदा करेगा, जो बंदा अपनी औलाद दे हक दा ख्याल रखेगा, हजरात फिर कल कलां जो औलाद जवान होएगी फिर औलाद भी अपने बाप दी अपनी मां दे हकूक अदा करेगी, फिर औलाद भी अपने वालिदैन दे हकूक दा ध्यान रखेगी। आइए जरा तवज्जो कीजिए चौथा हक फरमाया अपने बाप अपने बेटे ते अपनी औलाद का अच्छा नाम तजवीज करना, यह चौथा हक जेड़ा कुरान और हदीस के अंदर औलाद का अल्लाह ते अल्लाह दे पैगंबर ने फरमाया। हजरात तवज्जो करिया जे जरा औलाद का पंजवा हक एवे औलाद जो दुनिया ते आ जाए सतवें रोज औलाद का अकीका भी करना है ते औलाद दे बालों के सिर नूं भी मंडवाना है, सिर ते बाल भी मंडवाने ने। औलाद का पंजवां फरमाया सतवें दिन अपनी औलाद का अकीका करना है। और अकीके वास्ते नबी पाक ने जेड़े जानवर दसे ने फरमाया अगर ते औलाद जेड़ी ये बेटा है ओदे वास्ते दो बकरे या दो दुंबे या दो बकरियां दबा कीतियां जान, अगर औलाद लड़की है फरमाया एक बकरी या एक बकरा या एक दुंबा दबा किया जाए। अकीके वास्ते बड़ा जानवर दबा नहीं किया जाएगा। कई लोग एदे अंदर भी आसानी लगते जी मैं फलां लामा को फतवा लैके आया, मैं फलां कारी साहब को फलां मौली साहब को फतवा लैके आया। मौली साहब ने आख्या है कुरबानी का जिहड़ा जानवर है ना उहदे विच साथी से हुंदे ने ते उहदे विच ही बंदा अकीका कर सकदा। अच्छा ये मसला अज के मुफ्ती अज के कारी ते अलामा नूं समझ आ गया है ते अज तो 1400 साल पहले मेरे पैगंबर के सहाबा नूं समझ नहीं सी आया। आखिर नबी पाक अलैहि सलातु वस्सलाम ने भी अपने नवासे नवासियां दे अकीके कीते, सहाबा इकराम ने भी अपनी औलादां दे अकीके कीते, ताबईन ने भी अपनी औलादां दे अकीके कीते, अज तक उन्हां ते कदी वड्डा जानवर ज़बह नहीं कीता। इस वास्ते अकीके दे जिहड़े जानवर ने वो छोटे जानवर होणगे, और लड़के वास्ते दो जानवर दो जाना और लड़की वास्ते एक जान जिहड़ी ज़बह कीती जाए। ऐ कट्टा ते गाय ते भैंस इहदे नाल अकीका नहीं होंदा ना ही नबी पाक दे साहबत। उस तो बाद फरमाया सतवें दिन अपनी औलाद का खतना कर, जिहड़ा हजरत सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी सुन्नत।
सत्तवें दिन खतना करना और सत्तवें दिन सिर दे बाल मंडवाना और नबी पाक तो साबित है उन्हां बालों का वजन करके नबी पाक उसके बराबर चांदी सदका करया करदे सन। बच्चे की झंड लवा के बालों का वजन करवाना और उन्होंने बदले के अंदर नबी पाक सोना या चांदी सदका करया करदे सन। यह भी औलाद दा हक और तिरमिज़ी के अंदर रवायत मौजूद है। नबी पाक अली सलातो व सलाम ने तिरमिज़ी के अंदर रवायत मौजूद है औलाद के तीन हक बयान फरमाए। नबी पाक अली सलातो व सलाम फरमांदे ने सब तो पहला हक ए वे कि उहदा अच्छा नाम रखिया जाए, दूसरा हक ए वे उहदा हकीका कीता जाए, तीसरा हक ए वे कि उहदे सिर दे बालां नूं मंडवाया जाए। हज़रात आ जी जरा तवज्जो कीजिए, पंज हक जिहड़े मैं तुहाडे सामने औलाद दे बयान कीते ने। हुण अगे चलिए जरा अज तुहाडे मेरे मुआशरे की गल करा। सब तो पहले नंबर ते औलाद जो दुनिया दे अंदर आउंदी है वालद ते वालदा नूं चाहीदा ते एवे अल्लाह ताला दे सामने सजदे दे अंदर बह जान, अल्लाह ताला दा शुक्रिया अदा करन, अल्लाह ताला दे कोलो रो रो के रब दा शुक्र अदा करन कि अल्लाह पाक ने सानू औलाद अता कीती है, अल्लाह पाक ने सानू औलाद दित्ती है। इत्थे वेखण दे अंदर की आंदा है, अगर किसे चौधरी किसे डेरेदार उहदे घर दे अंदर औलाद पैदा हुंदी है ते दावत का इहतमाम किया जाता है और उस दावत के अंदर गाने गाण वालियां नूं बुलाया जाता है, नचण वालियां नूं बुलाया जाता है। कोई पुछण वाला पुछे सवाल ते करे कि चौधरी होरां दे घर कहदा रौला पिया है, लाइटिंग शैटिंग हुई है, गाणियां दी आवाज आ रही, ते दसण वाले दसण चौधरी होरां दे घर अल्लाह पाक ने कई अरसे बाद पुत्र दिता है, पुत्र की खुशी के अंदर ढोल टमके हो रहे हैं, पुत्र की खुशी के अंदर कंजर नचते ने पै, अल्लाह पाक ने मैनूं पुत्र दिता। हक तो तेरा यह बनता सी कि तू रब के सामने सजदे पैंदा ना उठदा कि रब ने इन्ने अरसे बाद तेनूं औलाद दी नेमत दे नाल माला माल फरमाया। औलाद दे पैदा होने से जदों तू कंजर नचाएगा, औलाद दे पैदा होने से जदों तू गाने गाण वाले बुलाएगा, फिर औलाद तेरे बड़े अच्छे तरीके दे नाल तेरे हक अदा करेगी। जदों औलाद दुनिया ते आंदी गई है पहला हक की औलाद का मार लिया, और अल्लाह जानदा जे कई ऐसे देखे ने जिन्हां नूं पता ही नहीं औलाद का हकीका भी करना, पांच पांच दस दस लाख औलाद की खुशी के अंदर ला देंगे लेकिन हकीका कीता ही नहीं, पता ही नहीं हकीका भी करना। यह सुन्नत है औलाद का हक ही हकीका करना। हजरात आज जरा तवज्जो कीजिए, पांच हक औलाद जिहड़े मैं तुहाडे सामने बयान कीते ने। छेवें नंबर ते छठा हक जिहड़ा कुरान हदीस दे अंदर औलाद दा नबी पाक अली सलातो वसलाम ने बयान फरमाया। आका फरमांदे ने अपनी औलाद नूं हलाल रिज़क खिलाना, फरमाया लोगो खुद भी हलाल खाओ ते अपनियां औलादां नूं भी हलाल खिलाओ, खुद भी हलाल कमाओ, हलाल खाओ ते अपनियां औलादां नूं भी हलाल खिलाओ। हजरात तवज्जो करिया, जो एक वालद हराम कमा के लैके आंदा है, हराम कमा के घर दे अंदर लैके आया, फिर उहदी औलाद ने हराम दा ही लुकमा अपने मुंह दे अंदर पाया, फिर दसो ना हराम दा लुकमा खाण वाला किवें नमाजी बनेगा, वह हराम दा लुकमा खाण वाला किवें तहज्जुद गुजार बनेगा, वह हराम दा लुकमा खाण वाला फिर कदों रमज़ान मुबारक दे रोजे रखेगा, वह हराम दा लुकमा खाण वाला फिर दसो ना कि अपने वालिदैन दी इताअत करेगा, अपने वालिदैन दियां फरमा बरदारियां करेगा, और फिर अपने अब्बू नूं भी गालियां निकालेगा, फिर अपनी मां नूं भी गालियां निकालेगा, फिर अज दा बाप आंदा है मेरा पुत्र मेरी गल नहीं मनदा, अज दा बाप आंदा है मेरा पुत्र मेरे हक अदा नहीं करदा, और तेरा पुत्र तेरे हक ते तां अदा करे अगर तू अपनी औलाद नूं हक हलाल दा खिलाया होए, भावें थोड़ा खवा अपनी औलाद नूं लेकिन हक हलाल दा खिला, हलाल कमा के लिया दो ना सही एक रोटी एक वक्त दे अंदर अपनी औलाद नूं खिला, हलाल दी खिला फिर नमाजी नहीं, फिर वेखी तेरी औलाद तहज्जुद गुजार बनेगी। हराम ना खवाई अपनी औलाद नूं कदी भी, अल्लाह दा वास्ता दे के आना वा अपनी बीवी नूं कदी भी हराम ना खिलाई, अगर तू अपनी बीवी नूं हराम खिलाएगा तो तेरी बीवी फिर हराम कारियां ही करेगी, अगर अपनी औलाद नूं हराम खिलाएगा फिर तेरी औलाद हराम कारियां ही करेगी। एदी मिसाल नबी पाक अली सलातो वसलाम ने
इस तरह दीती है। अल्लाहु अकबर कबीरा। नबी पाक फरमांदे ने आ मेरे सहाबा, इन नबी पाक ने एक नक्शा खिंचया। आका फरमांदे ने आ मेरे सहाबियो, एक बंदा बड़ा लंबा तवील सफर करके आया बैतुल्लाह दा तवाफ करन वास्ते, उमरा करन वास्ते। जदों सवारी तो उतरे आए, सारे कपड़िया दे उत्ते भी कट्टा पिया होया है, ओदे बाल ते ओदे मुंह ते भी कट्टा पिया होया है। ते नबी पाक अली सलातो सलाम फरमांदे ने लंबा सफर करके आया है, जानदे हो मुसाफिर दी दुआ अल्लाह पाक रद्द नहीं करदे। ते मेरे पैगंबर फरमांदे ने सफर करन तो बाद सवारी तो उतरे है, वुजू करके अहराम बन के बैतुल्लाह दा तवाफ करन लग पैंदा है। ते बैतुल्लाह दा तवाफ करदियां करदियां अल्लाह मालिकुल अलाम दे कोलो दुआवां करदा है, अल्लाह जुल जलाल वल कराम दे कोलो दुआवां करदा है। मंगदा रहिंदा है आंदा रहिंदा है, अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा या रब्बी या रब्बी या रब्बी, अल्लाह दे कोलो सवाल करदा ही रहिंदा है, अल्लाह दे कोलो मंगदा ही रहिंदा है। ते मेरे पैगंबर फरमांदे ने एक घंटा दो घंटे रब कोलो मंगदा रहिंदा है, मंगदा रहिंदा है। हालांकि ओहदा खाना भी हराम दा है, हालांकि ओहदा पीना भी हराम दा है, हालांकि जिहड़ा लिबास उहने जिस्म ते जेब तन कीता है, मेरे पैगंबर फरमांदे ने ओह लिबास भी हराम दी कमाई दा उस बंदे ने पहने है। ते मेरे पैगंबर फरमांदे ने अल्लाह जुल जलाल वल इकराम उस बंदे दी दुआ नूं कबूल नहीं करदे। मुसाफिर भी है बैतुल्लाह दे नाल चिमट के भी दुआवां करे, अल्लाह पाक ओहदियां दुआवां कबूल नहीं करनगे। क्यों? क्योंकि इस बंदे ने हराम कमाया, हराम ही खाता है, हराम ही पाया है। इस वास्ते अल्लाह पाक ओहदियां दुआवां कबूल नहीं करदे। हज़रात मैं ते अक्सर कहा करना, बड़ियां कालां ते बड़े फोन आंदे ने, बड़े दोस्त मिलते ने, आंदे ने अल्लाह पाक दुआवां कबूल नहीं करदे, दुआवां मंगदियां अरसा ही हो गया अल्लाह दुआवां कबूल नहीं करदे। मैं इक्को ही मशवरा देना वा, ओ यार हराम खाना छड़ दे, जिस दिन तू हलाल दा लुकमा खुद भी खाएगा, अपनी औलाद नूं भी खिलाएगा, फिर अल्लाह पाक दे कोलो मंगेगा, अल्लाह पाक तेनूं अता करनगे। बंदा हराम ना खाए, थोड़ा खा लवे लेकिन हलाल खा लवे, नबी पाक अली सलातो सलाम फरमांदे ने फिर बंदा अल्लाह दे कोलो मंगे, फिर बंदा अल्लाह दे कोलो सवाल करे, अल्लाह पाक अपने बंदे दियां दुआवां कबूल करनगे। बंदा अपनी औलाद दी खैर मंगे, बंदा अपनी औलाद वास्ते दुआवां करे, अल्लाह सोणिया मेरी औलाद नूं मेरी फरमा बरदार ते ताबेदार बना दे। जदों बंदा खुद भी हलाल खाएगा, अपनी बीवी नूं भी हलाल खिलाएगा, अपने बच्चियां नूं भी हलाल खिलाएगा, मेरा ईमान ते मेरा यकीन है वो बीवी भी अपने खावन दी फरमा बरदार बनेगी, वो बीवी भी अपने खावन दी ताबेदार बनेगी, ओदे बच्चे भी ओदे ताबेदार बनेंगे। भावें वो गरीब ही है, भावें अपनी औलाद दियां ख्वाहिशां पूरियां नहीं कर सकता, औलाद आंदी है पुत्र, औलाद आंदी है बाजी मैं फलानी चीज भी लैनी है, बीवी आंदी है ऐ मेरे सरताज मैं फलां सट लेना है, मैं फलां सूट लेना वे, अगों तू बोल के कहे ऐ मेरी प्यारी बीवी अगर तू कहनी है ते मैं हराम दे पैसों दा तेनू ले आके दे देना, अगर तू हलाल दे अंदर राजी रहेगी मैं भी तेरे ते राजी होवांगा, ते अर्शां वाला रब भी तेरे ते राजी हो जाएगा। अगर एक बीवी अपने खामद में बात कह देवे ना मेरे सरताज हराम का एक लुकमा भी अपने घर नहीं आना चाहिए, भावें थोड़ा कर दी अंदर ले आओ लेकिन हलाल लेके आया, तो अल्लाह की कसम लड़ाइया झगड़े बिल्कुल खत्म हो जाए। हजरात फरमाया औलाद का छठा हक यह है कि औलाद नूं हलाल खिलाया जाए। अज तू हराम कमाएगा, अपनी औलाद नूं हराम खिलाएगा, अपनी बीवी नूं हराम खिलाएगा, अल्लाह ना करे। अगर कल कला तू फोत हो गया, दुनिया तो चला गया, खुद भी हराम खांदा रहा ओदी सजा भी मिलेगी, अपनी औलाद नूं भी हराम खिलांदा रहा ओदी सजा भी मिलेगी, अपनी बीवी नूं भी हराम खिलांदा रहा ओदी सजा भी मिलेगी। क्यों? क्योंकि नबी पाक ने फरमाया कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूल, हर बंदा हाकम है। जिन्हें तुम इतने बैठे हो शादीशुदा, तुम अपने घर अपनी बीवी ते अपने बच्चियां दे हाकम हो। नबी पाक फरमाते ने एक हाकम दे कोलो कल कयामत वाले दिन उसकी रियाया दे मुतल्लिक सवाल किया जाएगा,
उदी राया दे मुतल्लक पूछिया जाएगा। फरमाया कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूल, तू दुनिया तो चला गया है, हराम खांदा रहे हैं, खिलांदा रहे हैं, हराम खान का बवाल भी तेरे ते, हराम खिलान का बवाल भी तेरे ते। पिछों जड़ी औलाद नो हराम खिलांदा रहे हैं, क्या उम्मीद रखने वो तेरे वास्ते दुआवां करेगी? क्या तेनों यकीन है, तू एतमाद करने ओदे ते जिन्हों हराम खिलांदा रहे हैं, तेरे वास्ते रो रो के दुआवां करेगी? कदी भी नहीं। उन्हों हराम खिलांदा रहे हैं तो तेरे पिछों हराम कारियां ही करेगी। अगर तू अपनी औलाद नो हलाल खिलाया तू दुनिया तो गया, पिछों तेरी औलाद नमाज पढ़ेगी, अल्लाह पाक बराबर दा अजर तेरे अता करेगा। ते जिन्हों हराम खिलांदा रहे हैं जो तो हराम कारियां करेगा बराबर दा गुना तेनू भी मिलेगा। तू अपनी औलाद दी की तरबियत करके आ। इस वास्ते फरमाया अपनी औलाद नू हलाल खिलाना है, खुद भी हलाल खाओ ते अपनी औलाद नू भी हलाल खिलाओ। अल्लाह जुल जलाल वल कराम ने हलाल दे अंदर बड़ी बरकत रखी जे, अल्लाह पाक ने हलाल दे अंदर बड़ी खैर रखी जे। हलाल थोड़ा भी होए अल्लाह पाक ओदे अंदर बरकत पा देंदा जे, हराम जिन्ना भी होए ओदे अंदर अल्लाह पाक बरकत नहीं जे पांदा। हज़रात जदों बंदा सूदी कारोबार करदा है बंदे नू एक दफा तेंज लगदा है जिवें नू मेनू बड़ा मुनाफा हो रहा है। नबी पाक फरमांदे ने एक वक्त आंदा है वो बंदा जलील हो जांदा है, बंदा रिसवा हो जांदा है हराम खान वाला। अल्लाहु अकबर कबीरा। हज़रात तवज्जो करिया, जिहड़ा छे हक औलाद मैं तुहाडे सामने बयान कीते ने, सतवां हक औलाद दा ए वे औलाद दे नाल मुहब्बत करनी है, औलाद दे नाल प्यार करना है, औलाद दे नाल नरमी बरतनी है, औलाद दे नाल शफकतां करनियां ने। नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम ने इरशाद फरमाया, आका फरमांदे ने लैसा मिन्ना, लैसा मिन्ना मन लम यरहम सगीराना वलम युअक्किर कबीराना। आका फरमांदे ने उस बंदे दा साडे नाल कोई ताल्लुक नहीं जेड़ा छोटियां ते शफकत नहीं करदा, छोटियां ते रहम नहीं करदा। वलम युअक्किर कबीराना ते बड़ियां दे नाल इज्जत नहीं करदा, बड़ियां दी इज्जत नहीं करदा, बड़ियां दा इहतराम नहीं करदा। हज़रात इस हदीस दा अगर बगौर मुताला करो पता ये लगता है जैसा करोगे वैसा भरोगे। पहले अल्लाह पाक ने जिक्र कीता मल्लम यरहम सगीराना, ये छोटियां दे नाल शफकत करनी है, छोटियां दे नाल मुहब्बत करनी है, प्यार करनी है। फिर अल्लाह फरमांदे ने वलम युअक्किर कबीराना, बड़ियां दा इहतराम करना है। पता ये चल रहा है जदों तुसी छोटियां नाल शफकत करोगे, जदों तुसी छोटियां नाल प्यार करोगे, जदों तुसी छोटियां नाल मुहब्बत करोगे, फिर छोटे बच्चे तुहाडी इज्जत करनगे, छोटे बच्चे तुहाडा इहतराम करनगे। जदों तू अपनी औलाद दे नाल नरमी करेगा तो तू तो अपनी औलाद दे नाल शफकत, अपनी औलाद दे सिर ते शफकत ते मुहब्बत वाला हाथ रखेगा। फरमाया ओ औलाद उदो तेरे भी हक अदा करेगी, औलाद उदो तेरी भी इज्जत करेगी, औलाद उदो तेरा भी इहतराम करेगी। अल्लाहु अकबर कबीरा। किवें नरमी करनी है आइए जरा तवज्जो कीजिए। एक दिन मेरे और तुसां दे पीरो मुर्शिद इमाम उल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम एक दिन एक दावत ते गए ते नाल नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम दा मुंह बोला बेटा हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला। और वाहद सहाबी ने नबी पाक दे जिन्हां दा नाम अल्लाह ने कुरान दे अंदर जिक्र कीता है, हजरत ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तो इलावा किसी सहाबी दा नाम अल्लाह ने कुरान दे अंदर जिक्र नहीं कीता। ते नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम दावत ते गए नाल सैयदना ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी ने। नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम दे सामने एक बड़ी थाल रखी गई ते हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खाना खान लगे ने। ते हज़रत ज़ैद बिन हारिसा खब्बे हाथ दे नाल बाएं हाथ दे नाल खाना शुरू कीता ते अपने अगों नहीं खा रहा बल्कि नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम दे अगों पकड़ के खा रहे ने। ते नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम ने ज़ैद बिन हारिसा नूं मारिया नहीं, ज़ैद बिन हारिसा नूं चिड़किया
ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਦਾ ਕੋਈ ਬਾਪ ਹੁੰਦਾ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਖੁੱਤੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਗਾਉਂਦਾ ਫਿਰ ਦੱਸਦਾ ਪੁੱਤਰ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਇੰਜ ਖਾਣਾ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਯਾ ਬੁਨਈਆ ਐ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਐ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਪੜ ਦਾਏ ਹੱਥ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਅੱਗੋਂ ਖਾ ਐ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਜ਼ੈਦ ਬਿਨ ਹਾਰਸਾ ਨੂੰ ਆਖੀਆਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਖਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਪੜਿਆ ਕਰ ਦਾਏ ਹੱਥ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਇਆ ਕਰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਅੱਗੋਂ ਖਾਇਆ ਕਰ ਹਜ਼ਰਾਤ ਤਰਬੀਅਤ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਵੇਖੋ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਰਮੀ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਵੇਖੋ ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਦਾ ਬਾਪ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਦਾ ਖੱਪਿਆ ਖਪਾਇਆ ਜਦੋਂ ਕਰਦੇ ਅੰਦਰ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਸਾਰਾ ਗੁੱਸਾ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਗੁੱਸਾ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਤੇ ਨਿਕਾਲਦਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਬੁਰਾ ਭਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਗਾਲੀਆਂ ਨਿਕਾਲਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਬਾਪ ਜਦੋਂ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਮਾਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜਾਓ ਦੂਸਰੇ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਜਾਓ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਬਹਿਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਪ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾਲੀਆਂ ਨਿਕਾਲੇਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਪ ਤੁਹਾਨੂੰ ਝਿੜਕਾਂ ਦੇਵੇਗਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਆਫਿਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੇ ਸਰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੋਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜੀ ਸਰ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਜਿਵੇਂ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੈਰ ਰੱਖਿਆ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗਾਲੀਆਂ ਨਿਕਾਲਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਨਰਮੀ ਵਾਲਾ ਹੱਥ ਰੱਖਣਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਇੱਕ ਦਿਨ ਆਪਣੇ ਨਵਾਸਿਆਂ ਦਾ ਬੋਸਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਪੈ ਇੱਕ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇੱਕ ਬੱਦੂ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਤੇ ਬੱਦੂ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਤੇ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਆਉਂਦਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਮੇਰੇ ਤੇ 10 ਬੱਚੇ ਨੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਬੋਸਾ ਲਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਬੋਸਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ 10 ਬੱਚੇ ਨੇ ਤੇ 10 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬੋਸਾ ਲਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਗਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰਹਿਮ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਕੀ ਕਰਾਂ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਯਾਨੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਤੇ ਬਚਪਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਪਿਆਰਿਓ ਤੇ ਬੇਟੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਰਮੀ ਤੇ ਸ਼ਫਕਤ ਵਾਲਾ ਹੱਥ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀਆਂ ਦੇ ਸਿਰਾਂ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਕਰਦੇ ਔਰ ਬੇਟੇ ਬੇਟੀਆਂ ਤੇ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਸਹਾਬੇ ਕਰਾਮ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਬੱਚੇ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਤੇ ਦੌੜ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਇਹ ਪੁੱਤਰ ਉਹਦੇ ਵੇਖ ਲੈਣ ਖੁੱਡਾਂ ਚ ਵੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਮਰਿਆਂ ਚ ਲੁਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਾਡਾ ਬਾਪ ਆ ਗਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਔਲਾਦ ਦਾ ਹੱਕ ਇਹਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੰਮਿਆ ਕਿਉਂ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਤੇ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਸੱਤਵਾਂ ਹੱਕ ਔਲਾਦ ਦਾ ਏਵੇਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਰਮੀ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਹਜ਼ਰਾਤ ਔਲਾਦ ਦਾ 8ਵਾਂ ਤੇ ਆਖਰੀ ਹੱਕ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਫਰਮਾਇਆ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਵਾਸਤੇ ਦਰਦੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣ ਫਰਮਾਇਆ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆਵਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣ ਜਿਵੇਂ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਔਲਾਦ ਮੰਗੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਅੱਲਾਹ ਔਲਾਦ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਪੁੱਤਰ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇ ਬਲਕਿ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਰੱਬੀ ਹਬਲੀ ਮਿਨ ਸਾਲਿਹੀਨ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਨੂੰ ਔਲਾਦ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਨੇਕ ਅਤਾ ਕਰੀ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨੇ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਅੱਲਾ ਜੈਸਾ ਮਰਜ਼ੀ ਪੁੱਤਰ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇ ਮੈਂ ਆਪੇ ਤਰਬੀਅਤ ਕਰ ਲਵਾਂਗਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਔਲਾਦ ਦਾ ਇਹ ਵੀ ਹੱਕ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਔਲਾਦ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰੋ ਜਨਾਬੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਰੱਬੀ ਹਬਲੀ ਮਿਨ ਸਾਲਿਹੀਨ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਨੂੰ ਨੇਕ ਔਲਾਦ ਤੇ ਨੇਕ ਪੁੱਤਰ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇ ਫਿਰ ਜਨਾਬੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਜਦੋਂ ਔਲਾਦ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆ ਗਈ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨੇ ਵੀ ਦੁਆਵਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਰੱਬਨਾ ਵਜਅਲਨਾ ਮੁਸਲਿਮੈਨ ਲਕ ਵਮਿਨ ਜ਼ੁਰਿਯਤਿਨਾ ਉਮਮਤਨ ਮੁਸਲਿਮਤਨ ਲਕ ਵਅਰਿਨਾ ਮਨਾਸਿਕਨਾ ਵਤੁਬ ਅਲੈਨਾ ਇਨਕਾ ਅੰਤ ਤਵਾਬੁਰ ਰਹੀਮ
जनाब इब्राहिम अली सलातो वस्सलाम अल्लाह दे कोलो दुआवां करदे ने, अल्लाह सोणिया मैनू भी पक्का ते सच्चा मुसलमान बना दे ते मेरी औलाद नू भी पक्का ते सच्चा मुसलमान बना दे। अल्लाह सोणिया सानू इबादत करन दे तरीके सिखला दे। वा आरी ना मनासिका ना वा तुबा लेना। अल्लाह सोणिया सानू इबादत दे तरीके सिखला दे ते अल्लाह सोणिया साडी तौबा नू कबूल कर लै, साडी मेरी ते मेरी औलाद दी तौबा नू कबूल कर लै। जनाब इब्राहिम अली सलातो वस्सलाम अपनी औलाद वास्ते अल्लाह दे कोलो दुआवां करदे ने पए। और पिछले खुतबा जुमातुल मुबारक दे अंदर जिहड़ा मैं आखरी अल्लाह ताला दे वली अल्लाह ताला दे नेक बंदियां बंदियां दी जिहड़ी आखरी सिफत बयान कीती ओ ए सी के रब्बाना हबलाना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुन व जालना लिल्मुत्तकीन इमामा। और अल्लाह दे कोलो अल्लाह दे नेक ते अल्लाह दे बरगुजीदा बंदे अल्लाह दे कोलो नेक औलाद दा सवाल करदे ने, अल्लाह दे कोलो नेक बीवियां दा सवाल करदे ने। हज़रात अगर वालिदैन अपनी औलाद वास्ते दुआ ना करदे कदी भी ए मुहम्मद बिन इस्माइल इमाम बुखारी ना बनदे। अगर औलाद औलाद वास्ते वालिदैन दुआ ना करदे कदी भी अब्दुल रहमान नामी एक बंदा इमाम काबा अब्दुल रहमान सुदैस ना बनदा। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जदों दुनिया ते तशरीफ लैके आए ने ना अम्मी जान नूं पता चलिया कि मेरा बेटा जिदा नाम मुहम्मद है, मेरा बेटा अखां तो नबीना है, मेरे बेटे नूं नजर नहीं आंदा। ते अम्मी इमाम बुखारी मुहम्मद बिन इस्माइल दी अम्मी अल्लाह दे सामने सजदे दे अंदर पै जांदी है ते अल्लाह दे सामने रोण लग पैंदी है। आंदी अल्लाह सोणिया मैं ते तेरे कोल पुत्तर तां मंगिया सी इहनूं तेरे दीन वास्ते वक्फ करांगी। अल्लाह मैं ते तेरे कोल पुत्तर तां मंगिया सी इहनूं तेरे इस्लाम वास्ते वक्फ करांगी, लेकिन अल्लाह सोणिया मेरे पुत्तर दी बिनाई ही कोई नहीं, मेरे पुत्तर नूं दिसदा ही कोई नहीं। अल्लाह मेरे पुत्तर नूं अखां अता कर दे। ते इमाम बुखारी दी अम्मी दुआ करके मसले ते ही सो जांदी है। ख्वाब दे अंदर जनाब इब्राहिम अली सलातो वस्सलाम दे नाल मुलाकात हुई। ओ यार मैं ते कहा करना वा कितना खलूस होएगा इमाम बुखारी दी अम्मी दी दुआ दे अंदर। मेरी ओ माओ ते मेरी ओ बहनो तुसी भी इस खलूस दे नाल अल्लाह दे कोल दुआवां करया करो ना। इमाम बुखारी दी अम्मी सो जांदी है। ख्वाब दे अंदर जनाब इब्राहिम अली सलातो वस्सलाम दे नाल मुलाकात हुई ते जनाब इब्राहिम अली सलातो वस्सलाम आंदे ने ए मुहम्मद बिन इस्माइल दी अम्मी जा उठ जाके अपने बच्चे नु वेख, अल्लाह पाक ने तेरे बच्चे नु बिनाई अता कर दिती है। किन्ने खलूस से नाल एक मां ने अपने पुत्र वास्ते दुआ की थी। फरमाया जाके अपने पुत्र नु वेख ते जदों जाके इमाम बुखारी दी मां ने मुहम्मद बिन इस्माइल ते इमाम बुखारी नु अपनी गोद दे अंदर उठाया ते बच्चा अपनी मां दे वल वेख के मुस्कुरान लग पैंदा है। मां नु पता लग गया अल्लाह ने मेरे पुत्र नु बिनाई अता कर दिती। अब्दुल रहमान सुदैस इमाम काबा इन्हां दा वाकिया भी तुसा सुने होना है। मां ने गुस्से दे नाल आखिया जा अब्दुल रहमान जा चला जा, अल्लाह पाक तेनू इमाम काबा बना दे। एक वक्त ऐसा आया इमाम बुखारी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर रो पे ते रो के आंदे ने अज अगर मैं इमाम काबा बनया तो अपनी मां की दुआ दे नाल बनया। नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम ने फरमाया लोगो अपने वास्ते कभी भी बद्दुआ ना करे आजे और अपनी औलाद वास्ते भी कभी बद्दुआ ना करे आजे। अल्लाह के नबी जी हो क्यों? फरमाया कोई पता नहीं कबूलियत का वक्त होए और फिर औलाद के हक के अंदर वालिदैन दुआ कर या बद्दुआ कर अल्लाह ताला के अर्श से जाके लग गए। 70 वली एक पासे अल्लाह दे नेक बरगुजीदा बंदे एक पासे होण ते एक मां तेरे वास्ते तेरा बाप तेरे वास्ते दुआ करे वो डायरेक्ट रब्बुल आलमीन तक तेरी दुआ पहुंच जाए। और यही वजह नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम ने फरमाया तीन बंदे जिन्हां दी दुआ अल्लाह रद्द नहीं करदे मुसाफिर रोजेदार और एक वालिद रो के गिड़गिड़ा के जदों अल्लाह दे कोलों अपनी औलाद दे हक दे अंदर दुआ करदा अल्लाह उस बाप दी दुआ नूं कदी भी रद्द नहीं करदा। इस वास्ते लोगो अपनी औलाद के हक के अंदर दुआ करया करो कदी भी भुल चुके भी अपनी औलाद वास्ते बद दुआ नहीं करो।
दुनिया के अंदर तुसीं वेखो जिना करन वाला, बदकारी करन वाला, नमाजा छड़न वाला, इबादत दा बिल्कुल पाबंद नहीं, लेकिन फिर भी एक ऐसा बंदा तुहानूं कामयाब नजर आए। इहदी वजह उलमा ने यह बयान कीती है कि वालिदैन की खिदमत करता, वालिदैन दे इहतराम करता सी, वालिदैन दे कोलों दुआवां लैंदा सी। और ये बिल्कुल कोई ना समझे कि सारिया इबादत छड़ दियो ते वालिदैन की खिदमत करन लग। इबादत एक पासे, मामलात एक पासे, पर जिन्हों अल्लाह पाक ने इबादत भी नहीं करता, सिर्फ वालिदैन की खिदमत करता। दुनिया के अंदर अगर इना मुकाम दे दिता है ना, फिर तुम ये समझ लो कि वालिदैन की खिदमत का सिला अल्लाह ने उन्हें दुनिया के अंदर ही दे दिता है, आखिरत के अंदर कोई सिला नहीं होते वास्ते। लेकिन जेड़ा बंदा इबादत का भी इहतमाम करे, नमाज रोले का भी ख्याल करे, मामलात हकूकुल इबाद का भी इहतमाम करे, वालिदैन के हक का, वालिदैन औलाद के हक का ख्याल करे, फरमाया अल्लाह पाक इस तरह के बंदियां नूं दुनिया अंदर भी सिला देंदे ने ते आखिरत के अंदर भी अल्लाह सिला देंदे। इस वास्ते औलाद के जेड़े अठ हकूक मैं तुहाड़े सामने बयान किए ने, अगर एक वालिदैन वालिदैन कला वालिद नहीं, वालिदैन अम्मी ते अब्बू दोवें रल के जो औलाद दे इन्हां अट हकां दा हकूक दा ख्याल रखणगे, फिर औलाद भी जो जवानी चढ़ेगी अपने वालिदैन दे हकूक दा ख्याल रखेगी। इंशाअल्लाह रहमान अगले खुतबा जुमात मुबारक के अंदर तरबीत औलाद के हवाले चंद गुजारिशात इंशाअल्लाह करांगे। अल्लाह दे कोलों दुआ है, मैं जो कुछ बयान किया अल्लाह मेरे समेत सबनों नूं समझ के अल्लाह दे ते अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। सदकल्लाहुल अलीयुल अजीम व सदक रसूलुहुन नबीयुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल हमदुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।